तो व्यूअर्स आज है हमारे पास E219 मॉडल है। गाड़ी आई है लाहौर से। गाड़ी थी क्रैश कंडीशन में। इसमें आ रहा था एयरबैग और ABS की लाइटें आ रही थी, कोलिजन डिटेक्शन की लाइटें आ रही थी, गाड़ी का AC वर्क नहीं कर रहा था। तो हमने इस पे काम किया प्रॉपरली, सारी गाड़ी क्लियर कर दी। क्लस्टर हो गया इसका ज़ीरो माल फंक्शन, स्कैनर पे भी गाड़ी जो है ज़ीरो माल फंक्शन है। तो अभी कस्टमर आएंगे, इंशाल्लाह हम उसको गाड़ी हैंड ओवर करेंगे। आपके साथ भी कोई ऐसे मसला मसाइल हो तो आप अरशद ऑटो पे विज़िट कर सकते हैं।